हम खांसी से परेशान हैं, जुकाम से परेशान हैं। जैसे ही मौसम चेंज हो रहा तो हम परेशान होंगे, क्योंकि मौसम बदलता है तो भी हमें खांसी, जुकाम, बुखार, ये नॉर्मल सी बातें होती हैं, जरूर घेरेंगी। अगर हमारे को बार बार जुकाम परेशान करता है, हमारी शरीर की 3 प्रवृत्ति होती हैं, वात, पित्त और कफ। यहाँ तक तो होता है वात, यानी कि जोड़ों में दर्द, और पित्त होता है पेट में इन्फेक्शन, तेजाब बनना और उस खाना हजम ना होना, उल्काई आना। और ये होता है चेस्ट के ऊपर कफ, यानी खांसी, जुकाम, बलगम वगैरह जो भी होता है कफ प्रवृत्ति में आ जाती है। तो अपने शरीर की प्रवृत्ति को पहचानिए, भाई हमारे शरीर की प्रवृत्ति कौन सी है, भाई कफ वाली है, वात वाली है, पित्त वाली है। तो उस चीज़ का ध्यान रखिए खाने पीने का। जिस चीज़ से ठंड बढ़ती है, ठंडी चीज़ मत लीजिए, लस्सी मत लीजिए, कफ बढ़ता है तो। और कफ बढ़ता है तो जुकाम खांसी होगा। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, कुछ देर हम लंबे लंबे सांस ले सकते हैं ऐसे। लंबे लंबे सांस लीजिए। कितनी देर, 10 मिनट, 5 मिनट, 15 मिनट, 20 मिनट। जितना बड़ा रोग उससे बड़ा योग कर दीजिए, आप स्वस्थ रहेंगे। और क्या कर सकते हैं, बार बार हमारे को खांसी जुकाम परेशान करता है तो ऐसे लेट जाइए और हाथ को ऐसे कीजिए और श्वास भरते हुए ऊपर जाना ऐसे, और श्वास छोड़ते हुए वापस, श्वास भरते हुए ऊपर, श्वास भरते हुए छोड़ी वापस। इससे हमारा खांसी, जुकाम, मलगम, दमा, अस्थमा, साइनस बिल्कुल दूर हो जाता है। रोज 15-20 मिनट कीजिए, बिल्कुल आप फिट रहोगे। जो फिट है वो ही हिट है। करिए ऐसे कम से कम 5 मिनट का अभ्यास। हमारा खांसी, जुकाम, मलगम, दमा, अस्थमा सब भाग जाएगा। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। और बात अच्छी लगे तो आगे भेज दीजिए, नहीं तो आपका कुछ लगा, नहीं मेरा लगा। सभी का धन्यवाद, प्रणाम।